subscribe and press the bell icon for more update. So basically, Pooja वापस घर आ गई है. काफी लोग खुश नहीं हैं इस decision से, और इसलिए वो लोग नहीं चाह रहे कि पूजा कोई भी रस्म जो भी रिलेटेड है सगाई से या किसी भी आगे शादी से वो उसका हिस्सा बने. बट नरेन बहुत ही श्योर है कि वो चाहता है पूजा यहाँ रहे, और ही इज ट्राइंग टू मेक थिंग्स हैपन कैसे भी रस्म हो जहाँ पे वो और ज़्यादा टाइम स्पेंड कर सके पूजा के साथ. और फाइनली पूजा आ तो चाहती है, लेकिन रस्मों का हिस्सा बनना नहीं चाहती. लेकिन थैंकफुली बुआ जी सही वक्त पर आ जाती है, एंड शी मेक्स श्योर कि नरेन और पूजा रस्में साथ में करें. लेकिन हाँ, पूजा के कुछ और प्लान्स है, पूजा का ध्यान कहीं और है, और इसलिए वो काफ़ी जल्दी वहाँ से उरा से बीच में छोड़ के चले जाते हैं. एक ही मकसद है जिसकी वजह से मैं व्यास मैंशन वापस आई हूँ, मयंक के असली गुनहगार को, मयंक के मौत के असली गुनहगार को ढूंढना है, और उसके लिए यहाँ रहना ज़रूरी है. यहाँ पर नैना और राहुल की शादी हो रही है, शादी की तैयारियाँ हो रही है, रस्में हो रही हैं. इट इज़ अ शॉकर फॉर पूजा, लेकिन फिर भी शी इज़ नॉट इंटरेस्टेड. उससे ज़्यादा ज़रूरी काम है, ज़रूरी मकसद है जिसके लिए वो यहाँ आई है, और इसीलिए वो ये रस्म भी पूरी नहीं कर रही है और जा रही है अपने मकसद के और. नैना का मकसद तो पूजा नहीं जानती है, लेकिन फॉर श्योर नैना का जो भी मकसद है वो पॉजिटिव तो नहीं होगा नोइंग नैना. इसीलिए पूजा नहीं चाहती है कि ये शादी हो, और पूजा कोशिश भी करेगी कि ये शादी किसी तरीके से रुक जाए. सगाई के लिए साउथ इंडियन थीम है, और यहाँ पर जब सब लोग हैं वो वाइट और गोल्डन उस अटायर में हैं, और साउथ इंडियन टच है. मैंने तो कम ज्वेलरी पहनी हुई है क्योंकि मैं शादी में सगाई में इंटरेस्टेड नहीं हूँ, लेकिन जो घर के मेंबर्स हैं वो बहुत ही खूबसूरत तरीके से साउथ इंडियन तरीके से आज सजे हुए हैं, विद ऑल द गोल्डन ज्वेलरी, बिग डैंगलर्स, टेम्पल ईयर रिंग्स और कमरबंद, एंड दे आर लुकिंग वेरी प्रिटी विद द गजराज एंड ऑल. सो मच लड़के लड़कियाँ सब लोग जो हैं वो साउथ इंडियन टच के लुक में है आज. फेस्टिवल है, खुशी का माहौल है, लेकिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पूजा के लिए उसका मकसद है, और वो चाहती है कि अगर एक बार मयंक के गुनहगार का पता चल जाए तो बाकी सारे प्रॉब्लम्स भी जो है वो सॉल्व हो जाएंगे. आप सब लोगों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं. अ वेरी हैप्पी होली टू एवरीबॉडी एंड अ सेफ होली टू ऑल.